यह रही तोता और कबूतर की छोटी सी कहानी हिंदी में। एक बार की बात है, जंगल में एक तोता और एक कबूतर अच्छे दोस्त रहते थे। एक दिन तेज बारिश होने लगी। कबूतर के पास बड़ा सा पेड़ था, इसलिए वह सुरक्षित था। तोता भीग रहा था और कांप रहा था। यह देखकर कबूतर बोला, दोस्त मेरे पेड़ के नीचे आ जाओ, यहां तुम सुरक्षित रहोगे। तोता बोला, धन्यवाद, सच्चा दोस्त मुसीबत में साथ दे। दोनों ने बारिश रुकने तक साथ साथ समय बिताया।